रहे भ्रष्टाचार को मिटाने के लिए हम आपको आगे आना पड़ेगा। हमारे आपके आगे आने के बाद ही माँ का थोड़ा मारदार क्या हुआ? अरे मारदार चोट पहले नगर पालिका को बुला के आगे आने के बाद ही माँ का थोड़ा मारदार क्या हुआ? अरे आपको आगे आना पड़ेगा। हमारे आपके आगे आने के बाद ही माँ का थोड़ा मारदार क्या हुआ? अरे मारदार चोट पहले नगर पालिका को हो रहे भ्रष्टाचार को मिटाने के लिए हम आपको आगे आना पड़ेगा। हमारे आपके आगे आने के बाद ही माँ का थोड़ा मारदार आना पड़ेगा। हमारे आपके आगे आने के बाद ही माँ का थोड़ा मारदार क्या हुआ? अरे मारदार चोट हो रहे भ्रष्टाचार को मिटाने के लिए हम आपको आगे आना पड़ेगा। हमारे आपके आगे आने के बाद ही माँ का थोड़ा मारदार क्या हुआ? अरे मारदार चोट पहले नगर पालिका को बुलाओ, भोसड़ी वाले गड्ढा भेजे। अरे देर बाद में सुरक्षित होगा, पहले गड्ढा सुरक्षित कराओ इनकी माँ का चोटे मारदार चोरन की। हो रहे भ्रष्टाचार को मिटाने के लिए हम आपको आगे आना पड़ेगा। हमारे आपके आगे आने के बाद ही माँ का थोड़ा मारदार हो रहे भ्रष्टाचार को मिटाने के लिए हम आपको आगे आना पड़ेगा। हमारे आपके आगे आने के बाद ही माँ का थोड़ा मारदार क्या हुआ? अरे मारदार चोट पहले नगर पालिका को बुलाओ, भोसड़ी वाले गड्ढा भेजे। अरे देर बाद में सुरक्षित होगा, पहले हम आपको आगे आना पड़ेगा। हमारे आपके आगे आने के बाद ही माँ का थोड़ा मारदार क्या हुआ? अरे मारदार चोट पहले भ्रष्टाचार को मिटाने के लिए हम आपको आगे आना पड़ेगा। हमारे आपके आगे आने के बाद ही माँ का थोड़ा मारदार क्या हुआ? अरे मारदार चोट पहले